हिचकी या हिकअप्स एक मसल की कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होती है, जिसे हम डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम बेसिकली एक गुंबदनुमा या डोम शेप मसल होता है जो कि एब्डोमेन को चेस्ट से सेपरेट करता है। अब इसकी अचानक कॉन्ट्रैक्शन की वजह से हवा अंदर आती है फौरन से और आपके वोकल कॉर्ड से एक साउंड प्रोड्यूस होती है जिसे हम हिकअप कहते हैं। नॉर्मल हालात में ये कोई बीमारी नहीं होती और आपको डॉक्टर को दिखाने की कोई जरूरत नहीं है, बट अगर ये 48 घंटे से ज्यादा रहे तो आपको डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है, क्योंकि ये किसी बीमारी या मेडिकेशन की वजह से हो सकती है। इस तरह की अगर आप हेल्थ रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज प्रोफाइल को विजिट कीजिए, नहीं तो जाइए स्क्रॉल कीजिए, फिर पता नहीं कब मिलते हैं।